हेलो माय यूट्यूब फैमिली, राधे राधे सभी को, जय श्री कृष्णा। चलिए आज बनाते हैं आलू के लच्छे। आलू के लच्छा बनाने के लिए कुछ भी नहीं करना, बहुत ही इजी तरीका आपको बताती हूँ। देखिए आलू को लेके हमने ने क्या किया, साफ़ पानी से वॉश करके इसको बॉईल कर लिया है। जिसके पास टाइम नहीं है, हम लोग वर्किंग होते हैं, जॉब पे जाना होता है, वो इस तरीके से बना के रख सकते हैं। और व्रत में खाने के लिए तो ये बहुत ही ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी वो है। पापड़ बना के हम लोग खा सकते हैं। इसमें अलग से ऊपर से व्रत वाला नमक डाल सकते हैं। अभी मैंने कुछ भी नहीं, सिर्फ आलू को बॉईल किया है। और आप लोग एक बार ट्राई इस तरीके से ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, एक बार ट्राई कीजिएगा। देखिए इसको बनाना इतना आसान है कि कुछ बोल ही नहीं सकते। ज़रा सा टाइम हो आप उसमें भी बना सकते हैं। इधर मेरे आलू बॉयल हो चुके थे। आलूओं को हमने क्या किया है, उनका छिलका हटा के अच्छे से साफ़ कर लिया है। और मैं यहाँ पे ज़्यादा नहीं बना रही हूँ, बस थोड़ा सा ही बना रही हूँ। तो आप भी एक बार ट्राई कर सकते हैं। व्रत में भी इसको अच्छे से खा सकते हैं। व्रत में खाने के लिए क्या है, ऊपर से हम लोग सेंधा नमक वगैरह डाल सकते हैं। अभी इसमें कुछ भी नमक वगैरह नहीं डालेंगे। ये आलू हमने सारे आलूओं को छिलका निकाल लिया है। अभी इसको एक ग्रेटर होता है, उस ग्रेटर से हम लोग इसको लच्छे टाइप के बनाकर तैयार करेंगे। तो लच्छे जो बनाते हैं ना हम पापड़ की, ये देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा कद्दूकस करते जाएंगे। एक पॉलीथीन हमने ले ली है, इससे छूटने में आसानी रहेगी। आप चाहे कपड़ा ले सकते हैं, पर कपड़े से में चिपक जाएगा, कपड़ा नहीं लीजिएगा। तो इसमें क्या है, सूखेगा तो अपने आप से निकल आएगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे ना तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और कोई भी गलती हुई हो इसमें तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। एक बार ये इस तरीके से ट्राई कीजिएगा। देखिए ये सारे हमने लच्छे तैयार कर लिए हैं बॉयल आलू के। तो इसको ग्रेटर से ही करके छोड़ दिया। इसको धूप में सुखा लीजिएगा। मैंने नहीं सुखाया धूप में, पंखे के नीचे सुखा के थोड़ी सी धूप लगाई थी, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा मंकी उंकी का वो है, तो इसलिए हम धूप में नहीं सुखा सकते हैं। आप के यहाँ अगर धूप आती नहीं तो आप इसको पंखे के नीचे सुखा के 1 घंटे की धूप दिखा सकते हैं। तो इससे भी ये अच्छे से सूख जाएंगे। 2 दिन में ये अच्छे से सूख जाएंगे। तो देखिए सारे लच्छे बना के हमने तैयार कर लिए हैं। आप भी एक बार इस तरीके से, ना तो बेलना है हमको ना बनाना है, बस बॉयल आलू को थोड़ा सा लच्छे टाइप में करके इनको कद्दूकस कर लेना है। ये व्रत के लिए तो बहुत ही अच्छा है और बहुत ही क्रिस्पी क्रंची बनते हैं। एक बार आप लोग भी ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छा। ये देखिए हमारे सूख के तैयार हो गए हैं। अब मैं आपको तल के दिखाती हूँ। देखिए कढ़ाई में ऑयल ले लिया है। तो अब ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा तो इसको एक एक करके तलेंगे। ये मैं सिर्फ दिखाने के लिए आपको थोड़ा सा इससे चिमटे से ही तल के दिखा रही हूँ। देखिए ना इसमें हमने कोई पापड़ खार मिलाया है, ना कोई सोडा मिलाया है, सिर्फ आलू की क्रिस्पी वो बना के देखिए कितने अच्छे प्यारे लग रहे हैं। और क्रिस्पी तो इतने हैं कि आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। देखिए ये कि करके मैं थोड़ा, ये जो रेड रेड आपको दिख रहा है ना, ये धूप ना मिलने की वजह से होता है। अगर धूप में सूखेंगे ना आपके तो ये रेड नहीं होंगे। तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखें, थोड़ा सा धूप लगाना ज़रूरी है। मैंने नहीं लगाई थी, आप लगा सकते हैं। पंखे की हवा में सुखा के थोड़ी सी धूप लगाना ज़रूरी होता है। तो देखिए हमारे तल के तैयार कर लिए हैं। आलू के लच्छे बोल सकते हैं आप, पापड़ बोल सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी क्रंची बनते हैं। व्रत में खाने के लिए भी नवरात्रे आ रहे हैं, बना के रख सकते हैं। मुझे तो ये बहुत ही इजी लगता है। बस बना लो और बस तल के खाइए। इसके ऊपर आप अपनी पसंद के स्पाइसी मसाले डाल सकते हैं, नमक वगैरह। व्रत वाले में व्रत खाते हैं तो व्रत वाला में, नहीं तो ऐसे ही रेड चिली वगैरह डाल सकते हैं। नमक वमक डाल के बहुत अच्छा टेस्ट आता है इनमें। तो एक बार आप लोग ट्राई कीजिएगा। और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बताइएगा। बस मैंने बनाया था घर में तो सोचा आप लोगों के साथ में शेयर करूं। तो आप लोग कभी इस तरीके से बनाते हैं तो बताइएगा। पर ये देखिए हमारे बनके बिल्कुल तैयार हो गए हैं, क्रिस्पी क्रंची स्पाइसी बिल्कुल। आलू के लच्छा पापड़ तैयार है। आप लोग भी ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छे मतलब क्रंची बनते हैं। देखिए तोड़ के भी दिखा रही हूँ आपको। साउंड थोड़ा म्यूट कर दिया है क्योंकि बाहर से बैकग्राउंड आ रहा था, इस वजह से बैकग्राउंड की आवाज़ आ रही थी। हाँ, अब वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, न्यू सब्सक्राइब कीजिएगा। राधे।